how to make Indian flag on 3x3 Rubik's cube. अगर आपको ऐसे पैटर्न्स और डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूबिक्स क्यूब सीखना है तो यू कैन कॉन्टेक्ट मी. द डिटेल्स आर देयर इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. तो फर्स्ट यू हैव टू मूव दिस मिडिल लेयर अप. ये देखो, ये मिडिल लेयर जो है ये ऊपर जा रहा है. ये मिडिल लेयर विल गो अप लाइक दिस. तो ये जो वाइट सेंटर आपके टॉप पे आ गया, इस वाइट सेंटर को आप टॉप पे पकड़ोगे अपने. देन योर अपर लेयर विल गो हियर टू द लेफ्ट. और उसके बाद यू हैव टू मूव द बैक लेयर. ये आपका पीछे वाला जो ग्रीन सेंटर है वो बैक लेयर को आपको घुमाना है. वाइट सेंटर आपके टॉप पे ही रहेगा. उसके बाद यू हैव टू मूव द राइट लेयर अप like this, and then you have to move 2D, 2 times down layer like this. Then you have to move the right layer down, or then at last the last step you have to move the down layer. और ये आपका बन गया इंडियन फ्लैग ऑन 3x3 रूबिक्स क्यूब. अगर ऐसे पैटर्न्स और सीखना है आपको, यू कैन कॉन्टैक्ट मी. द लिंक, द डिटेल्स आर देयर इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. एंड मेरे बाकी वीडियोस ट्यूटोरियल्स वगैरह देख सकते हो आप. यू कैन सब्सक्राइब द चैनल. प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. यू विल गेट द नोटिफिकेशंस, द लेटेस्ट अपडेट्स एंड एवरीथिंग. एंड इंस्टाग्राम पे यू कैन फॉलो मी एंड माई यूज़र हैंडल, सोशल हैंडल इज़ @Rohan_Makhija 28 and @Rohan Training Institute.